जय हनुमान। द्वितीय सर्ग। ओ निडर चपल बंदर तू, निर्भीक कहाँ जाता है। खगबीन जहाँ उड़ते हैं, तू मूर्ख वहाँ जाता है। तो नहीं जानता पागल, ये स्वर्णापुरी लंका है। इसके प्रताप का दिशि दिशि बजता रहता डंका है। जैसे अपने गह्वर की रक्षा करते विषधर हैं, रक्षित लंका है प्रहरी सब बलवत्तर हैं। रुक रुक मत आगे बढ़ रे, कुछ भेद लिए जाता है। कहना न मानता अब भी अपमान किए जाता है। साकार ढीठ लंका ने कपि पुंगव को ललकारा, कानों के पास भयंकर खिजला कर थप्पड़ मारा। हनुमान संभल कर बोले, उसकी वह देख ढिठाई। अपने हाथों से तूने अपनी ही मौत बुलाई। तो मुझसे भी कुछ ले ले, कह कपि ने झापड़ मारा। वह गिरी धरा पर मुंह से बह चली रक्त की धारा। तत्क्षण कराहती बोली, मैं समझ गई तू क्या है। यह भी न भेद बाकी है, तू कौन कहाँ आया है। मैं लंकापुरी स्वयं हूँ, मुझसे कुछ छिपा नहीं है। आ गया काल रावण का, देवों की कृपा नहीं है। विधि से मैं जान चुकी हूँ, सीता का हरण नहीं है। संहार राक्षसों का है, कल उन्हें न शरण कहीं है। अब जा लंका में घुस जा, मन चाहे तो कुछ कर जा। अपनी इच्छा पूरी कर, 100 योजन सिंधु उतर जा। सीता अशोक वन में है, तरु तले पड़ी छायासी। मेधासी मोह नियमना निमग्ना, आपत्ति भरी मायासी। लंका की बातें सुनकर कपि नाहर हर्षाकुल थे। गतिमान हुए सीता के, दर्शन के हित व्याकुल थे। प्राचीर शिखर पर उछले, फिर कूदे कनक नगर में। घूमे हनुमान सजग हो, बाहर भीतर घर घर में। सागर में प्रतिबिंबित थीं लंका की उच्च जटाएं। हनुमान देख विस्मित थे, आंगन की स्फटिक छटाएं। मणिखचित खिड़कियों से थी सागर की हवा झुरकती। ग्रह तरुणी छवि दर्शन के हित चारु चांदनी रुकती। वैदूर्य वेदिका शोभित, सोने के द्वार कहीं थे। लटके कल धौत ग्रहों में, मोती के हार कहीं थे। चुपचाप कहीं पर कोई मंत्रों का जप करता था। कोई था वेद पढ़ाता, तो कोई तप करता था कहीं शास्त्र चिंतन, तो कोई था शिव वंदन में। थी कहीं प्रार्थना होती, तो कोई लीन हवन में। चंदन माला समलंकृत, कोई रमणी छविरत था। कोई हंसता गाता, तो कोई संगीत निरत था। झंकार कहीं शस्त्रों की, हुंकार कहीं वीरों का। सुन सुन हनुमान चकित थे, फुंकार समर धीरों का। बलवती निशाचर सेना आदेश प्रतीक्षा में थी। पथि गुप्तचरों की टोली जन बुद्धि परीक्षा में थी। हनुमान बढ़े आगे तो सम्मुख कैलाश खड़ा था, लेकिन उस पर तो मुक्ता मणियों का ढेर जड़ा था। वो अलंकार लंका का, रावण प्रासाद चमकता। दशाशीष तेज से मिलकर, दिशि दिशि वह और दमकता। हनुमान डरे पर कूदे, आंगन में कुछ आशा से। रघुकुल की श्री सीता के, दर्शन की अभिलाषा से। बलिवर्द सदृश गोदल में, तारों के साथ सुधाकर। आंगन में घूम रहा था, निश्चिंत गगन से आकर। मणि चकाचौंध में पड़कर, चकमका गई कपि आंखें। पुष्पक विमान सम्मुख था, उडीयमान थीं पांखें। कटिबद्ध प्रहरियों से वह रक्षित प्रासाद निडर था। पोपित पशु पक्षी रव से, वह राजभवन सस्वर था। गर्वीली सुंदरियों के मधुगीतों से झंकृत था। मुखरित कांचन मदिरालय, माणिक पुखराज खचित था। रावण के राजभवन को जितना वैभव का बल था, उतना तो रत्नाकर भी रत्नों से नहीं प्रबल था। प्राचीर समावृत अगणित रावण के सजे सदन थे, जिनमें प्रकाश मणियों के, जिनमें बहुमूल्य रतन थे। हनुमान देख लंकाश्री, विस्मय सागर में डूबे। पर यह गृहीत पर धन है, यह सोच घृणा से ऊबे। उछले पुरपथ पर आए, पहुँचे अशोक तरुवन में। जगदम्बा पद दर्शन की, भारी श्रद्धा रख मन में। कुछ दूरी पर तरु नीचे, निशंक किसी को घेरे।
कुछ क्रूर नारियां बैठी, चल रहे यत्न बहु तेरे। धीरे धीरे कपि जाकर चढ़ गए विटप पर सत्वर, सब दृश्य सामने आया, जब लगे देखने झुककर। घन घूम राश से आवृत अग्नि ज्वाला सी सीता, भू पर बैठी थी कपि की तब सिद्धि समान पुनीता। कपि ने सीता को देखा जल कमलहीन वापीसी, कृषिता उच्छ्वसिता दीना तम घिरे प्रात की श्रीसी। कपि ने सीता को देखा श्वानों के बीच मृगी सी, विधु क्षीण कलासी मलिना परितप्तता दीन दृगी सी। कपि ने सीता को देखा अनुमान लगाया पूरा, साध्वी सीता का परिचय फिर भी रह गया अधूरा। हिल जीभ कदाचित कहती हा राघव हा रघुनंदन, भीतर ही रह जाता था भीतर का उमड़ा क्रंदन। उस अश्रुमुखी सीता की आंखों से ढर ढर पानी, गोरे गालों पर गिरते मानो गल रही जवानी। स्वच्छंद छद्म कविता सी सीता को सीता जाना, कुछ रूप रंग के माध्यम से किसी तरह पहचाना। ये वही जानकी जिनको रावण हर ले आया है, निश्चय ही राम वधू हैं, कोई ना इतर माया है। विश्वास हुआ जब कपि को तब उमड़ी श्रद्धा मन की, मस्तक कर बद्ध नवाया पुलकित रोमावली तन की। दुख देख सती सीता का हनुमान रो पड़े व्याकुल, सब सेरे काल प्रबल है कहकर हो गए व्यथाकुल। तब तक प्रमदाजन आवृत लंकाधिप रावण आया, आतंक छा गया सब पर, प्राणों में कंप समाया। लंकेश तेज से डरकर कपि और चढ़ गए ऊंचे, फिर भी समक्ष दृग के थे नीचे के दृश्य समूचे। तन मन कांपा सीता का यौवन कांपा, असहाय सिकुड़ कर बैठी पतिव्रत का धन कांपा। भयभीत मृगी सी सीता रो पड़ी विवश घबरा कर, हा रघुनंदन रघुनायक कह अंतर व्यथा जगाकर। निष्करुण दशानन बोला सीते तू क्यों रोती है, रो रो कर अपने जीवन के सुख के दिन खोती है। तू भूल सकी ना अभी तक उस राम तपस्वी नर को, मूर्खे न अभी तक जाना हम दोनों के अंतर को। वो कहाँ राजहित चिंतित, मैं कहाँ राज का स्वामी, वो कहाँ विराट भिखारी, मैं कहाँ कनक पथगामी। वो उदासीन वनवासी तुझसे न प्रेम करता है, गुणहीन कृतघ्न नराधम कहने को ही भरता है। निस्पृह असंग एकाकी तरुणी वियोग क्या जाने, तुझ में कितना आकर्षण वो नीरस क्या पहचाने। उसकी सुधि के संबल से तो कब तक जी सकती है, क्यों मुझसे लजा लजा कर तन बार बार ढकती है। यह यौवन सरिता जलसम कुछ दिन में बह जाएगा, यह रूप सरस आकर्षक निष्फल ही रह जाएगा। ले मान प्रार्थना मेरी पूरी अभिलाषा कर दे, तू हृदय अधिष्ठात्री बन मस्ती ही मस्ती भर दे। छिप गया कहीं वो वन में, मिलता न खोजने पर भी, होगा भी तो ना मिलेगा उसको मेरा है डर भी। इसलिए नहा धो कर तू दे पहन रेशमी साड़ी, मेरी श्री बनकर रह जा ओ फूलों सी सुकुमारी। तृणपात बीच में रखकर सीता बोली खिजलाकर, ओ राक्षस लाज न आती भारी अपकीर्ति कमाकर। ज्यों सूनी मखशाला से कुत्ता हविले भगता है, त्यों मुझे चुराया अघ से, क्या तुझे न डर लगता है जन्म हुआ सतकुल में ब्याह हुआ है, तू मुझे न नरक दिखा रे अति अंतरदाह हुआ है। परवश हूँ सुन लेती हूँ तेरी कठोर बातों को, मैं विवश सहन करती हूँ विष भुजे कशाघातों को। तू हित की बात न सुनता, ये लक्षण कुल घातक हैं, तू धर्म निपुण होकर भी मदवश करता पातक है। जैसे तू रक्षा करता निशिदिन अपनी नारी की, वैसे ही तू रक्षा कर रे मुझसी पर नारी की। गाली दे हरि को उनकी, तू महिमा हर सकता है, तू धूल फेंक कर रवि पर क्या रवि का कर सकता है। जगवंदनीय रघुनंदन मैं उनके तन की छाया,
उनके समक्ष तू क्या है, वह हरि में उनकी माया। जिस तरह सोख लेते हैं रवि के कर सरिता जल को, वैसे ही पी जाएंगे प्रभु केशर तेरे बल को। दुम दबा श्वान भगता है पाक गंध सिंह की जैसे, रघुकुल नायक के डर से तू भग जाएगा वैसे। दशशीष तड़प कर बोला, तू क्या बकबक करती है, चुप जीभ खींच लूंगा मैं, मुझसे न तनिक डरती है। कहना न मानती अब भी बरजोरी मनवा लूंगा, या शीश काट कर तेरा काली को बलि दे दूंगा। तलवार निकाली चमचम, सिर झुका दिया सीता ने, भगवान तुझे सन्मति दे, कर बद्ध कहा सीता ने। आई ये क्या करते हो तुम, मैं सुता रोक कर बोली, इस दुखिया के शोणित से ठहरो मत खेलो होली। जो चाह रही सुंदरियां उनकी न तुम्हें चिंता है, इस विपत्ति मरी के तन में अब बचा रूप ही क्या है। अबला है स्वयं मरी है, इसको तुम क्या मारोगे, हाँ इसके आकर्षण में राक्षस कुल संहारोगे। रावण बोला, ऐ सुंदरी पड़ रही बीच में हो तुम, तो तुम जानो समझा दो, असी मौन हो गई लो तुम। यदि मास द्वय में आकर ये स्वयं न मुझसे बोली, सागर के सुरभित तट पर यह मेरे साथ न डोली, तो इसे काट प्रातः का जलपान बना डालूंगा, अब नहीं युगों तक घर में इस नागिन को पालूंगा। दशशीष डरा धमका कर जब चला गया तब सीता, मूर्छित हो गिरी धरा पर उच्चवसिता परम पुनीता। कुछ देर बाद आंखों के निर्भर से झरझर पानी, अब कौन कहे रो रो कर आंसू की करुण कहानी। उस पर भी निष्ठुरता से राक्षसियां धमकाती थीं, मुख तनिक सती का देखो कह कह कर चमकाती थीं। तुम सदृश घूमती सतियां लंका की गली गली में, रसिकों के दृग फंस जाते उनकी कुंचित त्रिवली में। उनको न पूछता रावण पर तुझ पर रीझ गया है, हतभागिन उसे मना ले आतुर वो खींच गया है। त्रिजटा बोली राक्षसियों, सीता से कुछ मत बोलो, भागो गिर गिर चरणों पर वाणी में विष मत घोलो। मैंने देखा सपना है जो बना हुआ अपना है, वह सब कुछ धधक रहा है, अब तो शिव शिव जपना है। लंका में आग लगी है, कोई कपि जला रहा है, गलियों में पिघल पिघल कर रत्नों का ढेर बहा है। शिरमुड़ा तेल पी पी कर राक्षस दक्षिण दिशि जाते, पुष्पक से गिरा दशानन भू पर रोते बिखलाते। कट गए शीश दशमुख के, लंका में दुख छाया है, घर का भेदिया विभीषण राजा बनकर आया है। त्रिजटा का सपना सुनकर राक्षसियों के मुख सूखे, घर घर भागी छू छू कर जगदम्बा के पद रूखे। हनुमान देखते थे सब पर तरु पर हिले न डोले, रघुनाथ कार्य बाधावश उमड़ा उमड़े पर तनिक न बोले।